हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे दमा रोग होने पर, इसके साथ ही अगर खांसी होती है और सीने में दर्द होता है तो इन सभी के लिए हम प्याज का प्रयोग बताने जा रहे हैं, जो इन सभी इस तरह के जितने भी रोग हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर है। फ्रेंड्स, सीने में दर्द होना, खांसी होना या फिर दमे की अगर आपको शिकायत है तो आप ये प्रयोग कर सकते हैं और ये प्रयोग काफ़ी कारगर है। तो फ्रेंड्स, आपको प्याज का रस लेना है। 5 चम्मच आप प्याज का रस ले लीजिए और उतनी ही मात्रा में आपको उसमें पानी मिलाना है और थोड़ा सा आपको ज़रा सा हींग, उसमें भुना हुआ हींग लेना है। और हींग को भूनने के लिए आप तवे पे उसे रोस्ट कर सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा घी डालकर हींग को भून लीजिए। और हल्का सा आपको हींग लेना है और काला नमक थोड़ा सा आप मिलाकर इसे सोते समय अगर आप पीते हैं तो इससे आपकी इस तरह की सारी जो सांस से रिलेटेड बीमारियां हैं, सीने में दर्द होना, खांसी होना या दमा की जो शिकायत है, उस पे बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। ये प्रयोग काफ़ी कारगर है और इस तरह की जितनी भी बीमारियां हैं उन सभी को ठीक करने में ये प्रयोग बहुत पुराने समय से चला आ रहा है। तो ये प्रयोग करने के बाद आपको इस तरह की जो भी बीमारियां हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।